हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करते हैं आप अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, ये हमारी गाड़ी हाइवा है, टाटा 2518, जो कि सेल्फ मारते हैं तो सेल्फ तो काम वर्क कर रहा है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। तो अभी हम इसको खोलने वाले हैं, और खोलने के बाद यानी गियर को उतारेंगे, प्रेशर प्लेट क्लच प्लेट वगैरह निकालेंगे और फ्लाई व्हील को खोलेंगे। खोलने के बाद देखेंगे इसमें आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो ये हो सकता है इसका फ्लाई व्हील का जो है कड़ा कट चुका हो, इस वजह से ये ऐसी प्रॉब्लम कर रही है। तो अभी इसका जो है अभी हम गियर उतारने वाले हैं। गियर उतारने के बाद फिर आप लोगों को दिखाएंगे कि इसमें आखिर प्रॉब्लम थी क्या। सेल्फ को भी खोला तो सेल्फ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, और हमने नीचे से गियर के नीचे से देखा तो उसमें कड़े हल्का सा कटा कटा सा समझ में आ रहा है। तो हम निकाल के देखेंगे कि किस कड़े पे 3 जगह सेल्फ लगता है। कभी ऐसा तो नहीं है एक जगह का सही हो और बाकी 2 जगह का सेल्फ कटा हो, सॉरी कड़ा कटा हो। तो अभी हम इसको खोलने वाले हैं और खोल करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये चलते हैं, अभी हम खोलते हैं। खोलने के बाद फिर आप लोगों को दिखाएंगे कड़ा को, और कड़ा को निकालेंगे भी और नया कड़ा भी डालेंगे। अगर नया कड़ा नहीं होगा तो फिर पूरा फ्राई व्हील ही चेंज कर देंगे। कोई नया फ्राई व्हील फेस किया हुआ या नया फ्राई व्हील जैसा भी होगा डालेंगे। पहले तो देखेंगे, अगर कड़ा मिल जाता है तो कड़ा ही डालते हैं। तो दोस्तों, ये टाटा 2518 BS4 है। इसमें 138 ग्रुप का आपका जो है कड़ा पड़ता है। 138 ग्रुप का, 136 ग्रुप का। तो इसमें दोस्तों 138 ग्रुप का कड़ा था। तो अभी देखते हैं, कड़ा मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता तो फिर नया फ्राई व्हील ही ले आएंगे। और मिल जाता है कड़ा तो कड़ा डालेंगे। तो कड़ा डाल के आप लोगों को दिखाएंगे। अगर नहीं मिलेगा तो फिर ओनली फ्राई व्हील डालेंगे। तो फ्राई व्हील डाल के आपको दिखाएंगे कैसे फ्राई व्हील डालते हैं। तो आइए चलते हैं। तो ये है टाटा 2518 BS4 गाड़ी। इसके फ्राई व्हील का जो है कड़ा कट चुका है। तो ये हमारे अरविंद उस्ताद जो हैं इसे निकाल रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, इस प्रकार से कुछ हैमर बजा रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए अरविंद उस्ताद ने इसको निकाल दिया है। ये देखिए कट गया था। ये देखो कट गया था। गिनती मार, गिनती तो मार ले एक बार, वहाँ तो गिन के लाना पड़ेगा ना यार। तो अभी इसके जो है दांतें गिनती हो रहे हैं, क्योंकि सबके दांतें अलग अलग रहते हैं। अड़तीस का। तो दोस्तों, इसमें जो है 38 दांतें हैं, 138। तो अभी इसको नया लेके आएंगे, फिर आप लोगों को दिखाएंगे कैसा डालना है। जैसा कि अभी आप लोग देखे हुए हैं इसे निकालते हुए, तो फिर आप लोगों को दिखाएंगे इसमें डालना कैसे है, किस प्रकार से डाला जाता है। तो दोस्तों, इसका प्रेशर भी लीकेज हो रहा था। ये जो आपका हाई लो का जो गियर जो लगता है, सॉकेट जो लगी रहती है रिले वाल, इसका सॉकेट ख़राब हो गया है। तो इसका सॉकेट खोल रहे हैं। ये आप लोग दिखाएंगे कौन सा सॉकेट है, खोला जा रहा है वो। इसमें आपका प्रेशर का पाइप लगता है, कंट्रोल वाल से जो पाइप आता है रिले वाल पे, वही रिले वाला है। निकाल कहाँ से लीकेज है? ये है, देखिए लीकेज कहाँ से? क्या लीकेज कहाँ से? ये है इसकी क्लच प्लेट जो है, देखिए दोस्तों सही थी।
और ये इसका प्रेशर प्लेट है, सब कुछ इसका सही है। बस इसका जो है फ्लाई व्हील का कड़ा कट गया है, जो कि अभी हम चेंज करने वाले हैं और अभी चेंज करते हुए आप लोगों को दिखाने वाले हैं। ये हमारी गाड़ी है टाटा 2518 BS4, जो कि आप देख सकते हैं। ये है, ये गाड़ी है। ये गियर बक्सा वगैरह हमने नीचे कर दिया है इसका, ये देखिए। अभी इसका चेंज करने के बाद आप लोगों को दिखाने वाले हैं, फिर लगा के भी दिखाएंगे। ये है दोस्तों कड़ा, जो कि मिला नहीं है, तो फेस किया हुआ जो है हम लोग लेके आए हुए हैं। ये देख सकते हैं आप फ्लाई व्हील, क्योंकि हमारा 138 ग्रुप का जो है दांते का कड़ा नहीं मिल पाया, उसके कारण जो है स्टोर पे रखा हुआ था पुराना फेस किया हुआ फ्लाई व्हील। तो हम लोग आज इसको डालने वाले हैं, तो इसमें हम वायरिंग लगाएंगे। तो ये देख सकते हैं आप, ये इसमें थोड़ा सा पानी वानी चला गया था, इसमें जंग लग गया है। तो हमारे अरविंद उस्ताद देखिए खड़े हो गए, मैं वीडियो बनाने लग गया तो ये खड़े होके चले गए, और हमारे छोटे भीम लगे हुए मुंह बांध करके, देख ही सकते हैं आप लोग। तो इसका जो है जंग वगैरह छुटाएंगे, क्योंकि बराबर बैठना भी चाहिए, देख सकते हैं। ये अब देखिए इसमें वायरिंग जो है लगाया जा रहा है इस प्रकार से, ये देखिए फेस किया हुआ है उस्ताद। काढ़ा का थोड़ी ना बोल रहे, काढ़ा काढ़ा देख लो अरविंद। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से इसको लगाना है, ये देखिए। भाई साहब, ये जो इसको उठाने में तुम्हें दिक्कत ना होगा, इसको फंसा के पकड़ के रखने में तुम्हें डिस्टर्ब ना होगा। ये देखिए इस प्रकार से लगाना है दोस्तों। तो यूपी का समझ में ना आता होगा इनका भाषा। 19 नंबर के दोस्तों इसमें बोल्ट होते हैं, टाटा BS4 2518 में फ्लाई व्हील में। ये लो, नहीं घुस रहा क्या, पेचकस दें। दोस्तों 19 नंबर के 8 बोल्ट होते हैं फ्लाई व्हील में, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए लगा रहा है, 19 नंबर के 8 बोल्ट होते हैं, तो उन्हें अच्छी तरीके से फेस करना होता है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट लगाने वाले हैं। दोस्तों प्रेशर प्लेट में 12 बोल्ट होते हैं 16 नंबर के। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं वीडियो आप लोगों के लिए बड़ी मेहनत के साथ बनाता हूँ दोस्तों। तो फिर मिलेंगे किसी अगले नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।